अपने चिट्ठी लगाएंगे पागलनाथ फुटबॉल क्लब चमन की जानिब से। से पहला गोल नंबर शॉट में याकूब की बताएंगे कि सीधी जानिब से याकूब खान अपने टिकट लगाएंगे बहुत बड़ा नुकसान इस वक्त कैप्टन शेर हसन 7 नंबर वर्दी में दूसरा अपने टिकट लगाएंगे एक एफसी की जानिब से एडवांटेज हासिल है होगा शायद हो जाए एक एफसी की टीम को। शेर हसन की अच्छे प्लेयर है सीनियर प्लेयर शेर हसन टीम को 17 नंबर शर्ट में खिलाड़ी तीसरा अपनी टिकट लगाएंगे जबरदस्त गोल, अच्छा गोल, बिल्कुल कॉर्नर में टिकट लगाया। दूसरा गोल पाक अफगान फुटबॉल क्लब चमन की जानिब से इसका अपने टिकट लगाएंगे 5 नंबर शॉट में एक एफसी की जानिब से 2-2 का मुकाबला। तीसरा अपने टिकट है एक एफसी की जानिब से। चला कर बाहर तो बराबर हुआ। 12 नंबर शॉट में कैप्टन से टिकट लगाएंगे 14 मिनट से पागल खान फुटबॉल क्लब चमन की जानिब से। कैप्टन से 14 मिनट टिकट लगाएंगे।
चमन के लिए। ने गोलकीपर चेंज किया, जगह 20 नंबर शर्ट में तो काबिल विकेट गोल का एडवांटेज आती है फुटबॉल क्लब को। 11 नंबर शर्ट में जिन्होंने जबरदस्त गोल स्कोर किया पहले हाफ में AKFC की जानिब से। छोटा प्ले लगाएंगे, खूबसूरत गोल बराबर, 3 गोल बराबर, 1 गोल मिस। 5वां और आखिरी पेनल्टी किक लगाएंगे 2 नंबर शर्ट में पाक अफगान फुटबॉल क्लब चमन की जानिब से। सारादार मदारसी बॉल पे है, आखिरी पेनल्टी किक पाक अफगान फुटबॉल क्लब चमन की जानिब से 2 नंबर शर्ट में। जबरदस्त गोल, आसान गोल, गोलकीपर को देखते हुए आखिरी पेनल्टी किक 9 नंबर शर्ट में। अगर पाक अफगान फुटबॉल क्लब चमन के गोलकीपर ये गोल रोकने में कामयाब हुई तो वो फातेह करार पाएगी इस टूर्नामेंट का और AKFC के लिए बराबर करने के लिए गोल